ऐसे डॉग जिन्होंने लोगों की जान बचाकर पूरी दुनिया के लिए रियल लाइफ हीरो बन गए, पार्ट 1। साल 2018 में पोलो गॉडविन एरिजोना में हाइकिंग करने के दौरान उनका पैर एक रेटल स्नेक के ऊपर पड़ गया। जब रेटल स्नेक उनके पैर पर काटने वाला था, उसी वक्त उनका कुत्ता उनके पैरों पर कूद गया, जिससे उनकी जान बच गई। नेक्स्ट, यूएस की मिसूरी में रहने वाली एक बच्ची खो गई थी। 12 घंटे की रेस्क्यू करने के बाद रेस्क्यू ऑफिसर ने बताया कि 12 घंटे तक उसका कुत्ता उसके पास था, जो उसको हर जगह से प्रोटेक्ट कर रहा था। नेक्स्ट, पोलैंड में साल 2013 में एक बच्ची खो गई थी। उस समय कड़ाके की सर्दी थी। खोजकर्ताओं ने बताया कि इस दौरान लड़की का पालतू डॉग पूरी रात के साथ था। पूरी रात ठंड में उसे गर्म रखने के लिए उसकी मदद करता रहा। मैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताया कि आपके पास कौन सा एनिमल है।